منزلتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا هما إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضرا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شغلنا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع ودعاء لا يستجاب له ودعاء لا يستجاب له. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى. اللهم إنا نسألك الهدى. اللهم إنا نسألك الهدى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منها وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين، وقنا من فتنة مسيح الدجال، وقنا من فتنة المحيا والممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اے پروردگار عالم، ہم تیرے گنہگار بندے بڑے مبارک دین میں ہیں، بڑے دین میں ہم حاضر ہو جائے ہیں. اے پورا مجمع عرفات کے میدان میں ہے، بڑا مبارک دین ہے. تیری رحمت کی وسعت ورا، تیری رحمت بڑی جوش میں ہے، تیری رحمت بڑی جوش میں ہے. اے اللہ، ہم گنہگار ہیں، زندگی ساری گناہوں میں گزاری ہے، گناہوں کے سمندر لے کر آئے ہیں. مولا بڑا مبارک دین ہے، آج اس سے کوئی نا امید نہیں ہو سکتا، تیرے پر بڑی امیدیں لگا لگا کے آئے ہیں. میرے مولا ہم گندے ہیں، ہمارے دل بھی گندے ہیں، ہماری زبان بھی گندی ہے. اے عالم، ہم تیرے گنہگار بندے بڑے مبارک دین میں ہیں، بڑے دین میں ہم حاضر ہو جائے ہیں. اے پورا مجمع عرفات کے میدان میں ہے، بڑا مبارک دین ہے. تیری رحمت کی وسعت ورا، تیری رحمت بڑی جوش میں ہے، تیری رحمت بڑی جوش میں ہے. اے اللہ، ہم گنہگار ہیں، زندگی ساری گناہوں میں گزاری ہے، گناہوں کے سمندر لے کر آئے ہیں. مولا بڑا مبارک دین ہے، آج اس سے کوئی نا امید نہیں ہو سکتا، تیرے پر بڑی امیدیں لگا لگا کے آئے ہیں. میرے مولا ہم گندے ہیں، ہمارے دل بھی گندے ہیں، ہماری زبان بھی گندی ہے، ہماری آنکھیں بھی گندی ہے، ہمارے کان بھی گندے ہیں، ہمارا پورا وجود تیری نافرمانی میں پھنسا ہوا ہے، ہمارا پورا وجود تیری نافرمانی میں پھنسا ہوا ہے. اے پروردگار عالم، تیری رحمت جوش میں ہے، تیری طرف سے اعلان ہے. اے میرے عرفات میں آنے والے بندے،
तेरे गुना रेत के जर्रात के बराबर हो, दरख्तों के पत्तों के बराबर हो। आज मैंने तेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया, मौला तेरी तरफ से माफी का ऐलान है। अल्लाह हमें तेरी जात पर यकीन है कि तूने हमारे एक एक गुनाह को माफ किया होगा। ए परवरदिगार आलम, मौला करीम अरफात का दिन भी बड़ा गफलत से गुजर रहा है, मौला मुबारक घड़िया अभी चंद घंटों में गुजर जाएगी। जिंदगी में मौका मिले न मिले, जिंदगी में घड़ी दोबारा मिले न मिले, मौला करीम ठंडी ठंडी हवाओं में बैठे हैं, तेरे सामने मांगने की तौफीक नहीं होती। हमारा वक्त सोने में गुजर रहा है, हमारा वक्त गफलत में गुजर रहा है, लेकिन मौला आज तो किसी को बर्बाद नहीं करेगा, आज तो किसी को जाय नहीं करेगा। ए मेरे मौला, लाखों का हुज्जाज का मजमा मौला करीम तेरे दरबार में आया है। ए मेरे मौला, लाखों का मजमा तेरे दरबार में आया है, हर एक के हज को कबूल फरमा दे। अल्लाह हमें हज मबरूर अता फरमा, हमें हज मबरूर अता फरमा, हज मबरूर अता फरमा, हज मबरूर अता फरमा, हज मबरूर के जो सिफात है हमारी जिंदगी में पैदा फरमा, हज मबरूर की सिफात हमारी जिंदगी में पैदा फरमा। परवरदिगार आलम, पूरी जिंदगी तमन्ना करते रहे मौला काबतुल्ला देखेंगे, तेरे घर का तवाफ करेंगे, सफा मरवा की सही करेंगे। मौला लोग फोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि तुम बड़े खुशकिस्मत हो हुज्जाज, तुम अरफात के मैदान में हो, हम अपने घरों पर पड़े हुए हैं। लेकिन मेरे मौला अरफात के मैदान में आकर भी हमने बड़ी कोताहियां की, हमें माफ कर दे मेरे मौला, हमें माफ कर दे मेरे मौला, तेरी रहमत बड़ी वसी है, हम बड़े गुनहगार हैं, हमारी आंखें भी गंदी है, हमारी जुबान भी गंदी है, हमारे कान भी गंदे है, हमारा पूरा वजूद तेरी नाफरमानी में फंसा हुआ है, हमारा पूरा वजूद तेरी नाफरमानी में फंसा हुआ है। जमीन और आसमान के पैदा करने वाले अल्लाह, कितने नौजवान अरफात के मैदान में धूप में खड़े खड़े तेरे सामने मांग रहे हैं, कितनी मस्तूरा धूप में खड़े खड़े तेरे सामने मांग रही है। मौला करीम, अफ्रीका में रहने वाले हुज्जाज जमीनों पर लिपट लिपट कर भाग रहे हैं, मौला खतरनाक गर्मी के मौसम में तुझे मना रहे हैं। ए मगफिरत करने वाले परवरदिगार, हम सबको तू माफ फरमा दे, हम सबको माफ फरमा दे, हम पर रहम का मामला फरमा दे, हम पर करम का मामला फरमा दे, हम पर फजल का मामला फरमा दे, हम पर फजल का मामला फरमा दे। मौला करीब आने वाली मंजिलों को तू आसान फरमा दे। अभी कुछ ही घंटों के बाद हमें अरफात से मुज़दलिफा जाना है, हमारे सफर को कबूल फरमा। मौला तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैदान अरफात में आए, आपने जिब्राइल को कहा, जिब्राइल मेरे नबी को जाकर कह दो कि सहाबा से कहे कि अरफात के मैदान में तलबिया जोर से पढ़े, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। मौला हमारी हाजिरी को कबूल फरमा दे। तेरे नेक बंदे अरफात के मैदान में आकर जिंदगी गुनाहों से खाली थी, तभी लब्बैक कहते कहते डरते थे कि आसमान से ला लब्बैक की आवाज ना आ जाए। मेरे मौला हम तो बड़े गुनहगार हैं, हम तो बड़े गुनहगार हैं, एक एक गुना हमको पता है, खलबते कैसी गुजरी है हमारी, जलबते मौला हमारी हाजिरी को कबूल फरमा दे। तेरे नेक बंदे अरफात के मैदान में आकर जिंदगी गुनाहों से खाली थी, तभी लब्बैक कहते कहते डरते थे कि आसमान से ला लब्बैक की आवाज ना आ जाए। मेरे मौला हम तो बड़े गुनहगार हैं, हम तो बड़े गुनहगार हैं, एक एक गुना हमको पता है, खलबतें कैसी गुजरी है हमारी, जलबतें कैसी गुजरी है हमारी, रातें कैसी गुजरी है हमारे, दिन कैसे गुजरे हैं, हमने रातों की खलबतों को गंदा किया है, रातों की अंधेरों के सहारे लिए हैं, शादी होने के बावजूद भी हमारी आंखों ने गलत देखा है। ऐ परवरदिगार आलम, सब तेरे इलम में है, सब तेरे इलम में है, आज के दिन में तेरी मगफिरत वसी हो जाती है, ऐ अल्लाह तेरी तरफ से ऐलान होता है, ऐ अरफात में मेरे आने वाले बंदे, आज तेरी सारी दुआएं कबूल होगी, तेरी तरफ से ऐलान होता है
ए मेरे अरफात में आने वाले बंदे, आज तेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। ये तेरी तरफ से ऐलान होता है, ए मेरे अरफात में आने वाले बंदे, मैंने तुझ पर जन्नत को वाजिब कर दिया। ए मेरे अरफात में आने वाले बंदे, मैंने तुझ पर जहन्नम को हराम कर दिया। तेरी तरफ से ऐलान होता है, ए मेरे अरफात में आने वाले बंदे, तू सो मत जा, तू आराम मत कर। हाँ, तू जिसके बारे में दुआएं करेगा, जितनी दुआएं करेगा, सारी दुआएं मैं कबूल करूंगा। ए अल्लाह, तेरी तरफ से आवाज आती है, ए मेरे अरफात में आने वाले हाजी, मेरे अरफात में आने वाले बंदे, तेरी सिफारिश से तो 400 घरानों को कबूल किया जाएगा। लेकिन मौला, आधे दिन से ज्यादा हमारा दिन सुस्ती में गुजर गया, हमें माफ फरमा दे, हमें माफ फरमा दे, हमें माफ फरमा दे। बार बार तेरे घर की हाजिरी हमें अता फरमा दे, बार बार तेरे घर की हाजिरी हमें अता फरमा दे। मौला, बहुत से ऐसे गुनाह है जो हमसे छूट नहीं पाते मौला, कोशिश करने के बावजूद छूट नहीं पाते। बुढ़ापा आ गया, दाढ़ियां सफेद हो गई, कमर झुक गई, लेकिन बदनजरी की बीमारी अभी तक जिंदगियों से नहीं निकली। बहुत सारे ऐसे गुनाह है, हमारी जबान ने कितनों को दुख मौला करीब तकलीफ पहुंचाई है, कितनों पर तनकीद की है। हमारा पूरा वजूद तेरी नाफरमानी में फंसा हुआ है मौला, वो जमे हुए गुनाहों को खत्म फरमा दे। हम गुनाहों से छूटने का पक्का इरादा करते हैं, हम अपने गुनाहों के मौतरिफ हैं, तेरे सामने तोबा करते हैं। ये अल्लाह, तू हमारी तोबा को कबूल फरमा, हज मबरूर अता फरमा। घर जा रहे हो, हमारे सारे गुनाह गुनाहों से हमारा जिस्म भी पाक हो, हमारा दिल भी पाक हो, ये तो तेरी तरफ से ऐलान है। कर जा यौबिन वलदत हो उम्मो, हाजी गुनाहों से ऐसा पाक और साफ हो जाता है जैसे कि आज ही उसकी माँ ने जना हो। मेरे मौला, जब हम एयरपोर्ट पर थे, हमारे रिश्तेदार हमको रखने के लिए आए थे, उनकी आंखों में आंसू थे, हर एक ने तमन्ना की थी, तुम खुशकिस्मत हो हाजी हो, तुम हमें दुआओं में याद रखना, तुम हमें दुआओं में याद रखना। गरीबों के आंसू आ गए, उनकी सिसकियां निकल गई। ए मेरे मौला, तेरे घर पर आने के बाद भी हमारे हाथ बहुत कम उठते हैं, इबादत में कमजोरी हो रही है, तवाब में कमजोरी हो रही है। मेरे मौला, हमें इबादत में कुव्वत पैदा फरमा, ईमान में जान पैदा फरमा, हमारी मुआशरत को दुरुस्त फरमा, हमारे मामलात को मौला करीम सही फरमा, अखला की हसना की दौलत से माला माल फरमा। ए अल्लाह, इस पूरे मजमे को कबूल फरमा, पूरे मजमे को कबूल फरमा, पूरे मजमे की मगफिरत फरमा। ये अरफात के मैदान में जिनको खेमे नहीं मिले, और मौला करीम तपती हुई रेतों पर सूरज की खतरनाक गर्मी में मर्द भी बैठे हैं, औरतें भी बैठी हैं, अल्लाह सबके हज को तो कबूल फरमा दे, सबके हज को तो कबूल फरमा दे, हर एक की मगफिरत का ऐलान फरमा दे, हर एक की मगफिरत का ऐलान फरमा दे। मेरे मौला, हमारी जिस्मानी रूहानी बीमारियों को खत्म फरमा दे, जिस्मानी रूहानी बीमारियों को खत्म फरमा दे, जिस्मानी रूहानी बीमारियों को खत्म फरमा दे, तकवे की दौलत से माला माल फरमा दे, ईमान कामिल अता फरमा दे, इखलास कामिल अता फरमा दे, एहसान कामिल अता फरमा दे, इबादात में जान पैदा फरमा दे, नमाजों में खुशू और खुदू पैदा फरमा दे, नमाजों में खुशू और खुदू पैदा फरमा दे, हमें पांच वक्त का नमाज का पाबंद बना दे, हमें पांच वक्त का नमाज का पाबंद बना दे, हमें तकबीर गुला का पाबंद बना दे, फराइद नवाफिल का एहतिमाम करने वाला बना दे। ये अल्लाह, इबादत में जान पैदा फरमा दे, इबादत का जौक पैदा फरमा दे, दुआओं का जौक पैदा फरमा दे, तेरे सामने मांगने की तौफीक दे दे। मेरे मौला, जब हज हो जाता है, हज हो जाने के बाद बहुत से हाजी की जिंदगियों में गफलतें आ जाती है, इबादत में गफलतें आ जाती है। मेरे मौला, अगर हज मबरूर अता फरमाया तो जिंदगी हमारी बदल जाएगी, इबादतों में जान पैदा हो जाएगी, गुनाहों से बचने की तौफीक हो जाएगी। मौला, हमें हज मबरूर अता फरमा दे। तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज मबरूर का बदला जन्नत के सिवा कुछ नहीं है। अल-हज्जुल मबरूर लैस लहू जज़ाउल हज्जुल मबरूर लैस लहू जज़ाउल इल्लल जन्ना, हज मबरूर का बदला जन्नत के सिवा कुछ नहीं है। मेरे मौला, हमें हज मबरूर अता फरमा दे, हज मकबूल अता फरमा दे, तकवे की दौलत से माला माल फरमा दे, उसरे मासरा हमारे घर में अता फरमा दे। ए मेरे मौला, ए हुज्जाज किराम,
अपने छोटे छोटे बच्चों को छोड़ के आए हैं, कोई नानी के घर पर, कोई दादी के घर पर, कोई भाई बहन के घर पर अपनी औलादों को छोड़ कर आया है। मौलाए करीम इन बच्चों की बेहतरीन तरबियत फरमा ले, और जिन्होंने अपनी औलादों को संभाला है उनको तेरे घर की जियारत अता फरमा, उनको तेरे घर की हाजिरी अता फरमा, उनको तेरे घर की हाजिरी अता फरमा। मौला मुज़दलिफा जाना है, बड़ी कीमती रात है, हुज्जाज का मजमा पैदल चल के मुज़दलिफा पहुँचेगा, कुछ ट्रेनों में पहुँचेगा, कोई बस में पहुँचेगा, लाखों का मजमा मुज़दलिफा में आसमान के नीचे सोने वाला है, कोई खेमा नहीं। मौला करीम बड़े बड़े बादशाह, मालदार, गरीब, मर्द, औरत एक चटाई पर सोने वाले हैं। मौला हाजरी को कबूल फरमा, शोक पैदा फरमा दे, शोक पैदा फरमा दे, बोझ को खत्म फरमा दे, सब्र वाली जिंदगी दे दे, शुक्र वाली जिंदगी दे दे, कम बोलने वाला बना दे, हमारी जबान को कम बोलने वाला बना दे, गलत बोलने से हिफाजत फरमा दे, झूठ से हिफाजत फरमा दे, गीबत से, कीना से, तकब्बुर से, हसद से, अल्लाह की बुराइयों से, अल्लाह की बीमारियों से, तंगदस्ती से हम सब की हिफाजत फरमा दे। मेरे मौला बड़ी हुज्जाज की तादाद जब उनको तेरे घर पर तूने बुलाया, कर्जा करके तेरे घर पर आई है, कर्जा करके तेरे घर पर आई है, ये अल्लाह उनके कर्जे को तू आसान फरमा दे, ये अल्लाह आसानी की शक्लें पैदा फरमा दे, आसानी वाले असबाब पैदा फरमा दे, बार बार तेरे घर की हाजिरी अता फरमा दे, हमारे गुनाहों की नहुसत की बुनियाद पर हमें हाजिरी से महरूम न फरमा मेरे मौला, महरूम न फरमा मेरे मौला। मौला ये दीन घर पर जाने के बाद बड़े याद आएंगे, ये मीना का पहला दिन तो गुजर गया, ये अरफात का दिन गुजरने को है, अरफा का दिन गुजरने को है, अरफा की दुआएं याद आएगी, अरफा की तस्बीह याद आएगी, अरफा की नमाजें याद आएगी, अरफा की गर्मी भी याद आएगी, गर्मी में खड़े खड़े दुआओं मांगना भी याद आएगा, लेकिन दोबारा मौका नहीं मिलेगा। ये मौला जितना वक्त बाकी है इसकी कदर करने वाला बना दे, मौला कदर करने वाला बना दे, कदर करने वाला बना दे, एक घड़ी की कदर करने वाला बना दे। हमारे खेमे में जितना हुज्जाज का मजमा है मुख्तलिफ जगहों से आया है, बड़े बड़े उलमा भी है, बड़े बड़े साहिब सरबत भी है, सब तेरी बारगाह में फकीर बन के आए हैं, सब तेरी बारगाह में फकीर बन के आए हैं, एहराम की दो चादरें पहन कर आए हैं, बोला चादरें मैली हो चुकी है, तूने हाजी की अलामत बताई, हाजी तो मेला कुचेला होता है, सब मेले कुचेले तेरे दरबार में आए हैं। बोला हम सब पर रहम का मामला फरमा दे, हिदायत की दौलत से माला माल फरमा दे, हिदायत की दौलत से माला माल फरमा दे। बोला हम कमजोर है, मौला जब माँ का कमजोर बच्चा होता है, जब घर से निकल जाता है, माँ मोहल्लों में दौड़ती है, तुमने मेरे बच्चे को देखा है, जब बच्चा मिल जाता है माँ अपने बच्चे को गले से लगाती है, मेरा बच्चा तो कहा गया था, हे परवरदिगार आलम हम तो बिल्कुल कमजोर हैं, मौला हमसे बड़ा गुनहगार इस मैदान में कोई नहीं है, हम पर हम का मामला फरमा दे, हमारी एक के गुनाहों को माफ फरमा दे, रियाकारी नामो शोहरत के जज्बे से इबादत फरमा दे, हमें इखलास की दौलत से माला माल फरमा दे, लिल्लाहियत पैदा फरमा दे, लिल्लाहियत पैदा फरमा दे, जिंदगी मौत का कोई भरोसा नहीं है, बड़े बड़े जवान चले गए, बूढ़े माँ बाप ने अपने जवान बेटों के जनाजों के कंधे को उठाया, जिंदगी मौत का भरोसा नहीं है, कल क्या होने वाला है, मौत से पहले पहले मौत की तैयारी करने वाला बना दे, कब्र की सख्तियों से बचा दे, हमारा गुसल होने के पहले हमारे गुनाहों का गुसल दे दे। बोला ये दुनिया खत्म हो जाएगी, माँ अपने बच्चे को गले से लगाती है, मेरा बच्चा तो कहा गया था, हे परवरदिगार आलम हम तो बिल्कुल कमजोर हैं, मौला हमसे बड़ा गुनहगार इस मैदान में कोई नहीं है, हम पर हम का मामला फरमा दे, हमारी एक के गुनाहों को माफ फरमा दे, रियाकारी नामो शोहरत के जज्बे से इबादत फरमा दे, हमें इखलास की दौलत से माला माल फरमा दे, लिल्लाहियत पैदा फरमा दे, लिल्लाहियत पैदा फरमा दे, जिंदगी मौत का कोई भरोसा नहीं है, बड़े बड़े जवान
जवान चले गए, बूढ़े माँ बाप ने अपने जवान बेटों के जनाजों के कंधे को उठाया। जिंदगी मौत का भरोसा नहीं है, कल क्या होने वाला है, मौत से पहले पहले मौत की तैयारी करने वाला बना दे, कब्र की सख्तियों से बचा दे, हमारा गुसल होने के पहले हमारे गुनाहों का गुसल दे दे। बोला ये दुनिया खत्म हो जाएगी, हम भी खत्म हो जाएंगे, हमें तेरे पास आना है, सबसे बड़ी नियामत तेरा दीदार है, ये मौत के बगैर तेरा दीदार नहीं हो सकता। ए मेरे बोला, यहाँ की गर्मी बर्दाश्त नहीं हो सकती, कब्र की गर्मी कैसी होगी, हरे को कब्र के हवाले होना है, कोई जिंदगी की बोला करीम फिक्र नहीं की, कोई मौत की तैयारी नहीं की, बोला ये हज जिंदगी के बदलने का जरिया बना दे, बोला फिक्र आखिरत का जरिया बना दे, दुनिया से बेरकबती का जरिया बना दे, ईमान और आमाल की तरक्की का जरिया बना दे, अल्लाह दीन की मेहनत के लिए आगे बढ़ा दे, बोला करीम मोहताज समझ कर करने वाला बना दे, पूरे आलम में दीन की फिजाओं को आम फरमा दे, मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम वाली मेहनत को पूरे आलम में जिंदा फरमा दे। मेरे मौला हम कमजोर है, हम कमजोर है, हम कमजोर है, तू ताकतवर है, मौला तू गनी है, हम फकीर है, हम पर रहम व करम का मामला फरमा दे। ए मेरे मौला तेरे सिफत रहमान का वास्ता, तेरी रहमान, तेरी सिफत रहमान, तेरी सिफत रहीम बड़ी है, आज शैतान जितना जलील हुआ है इतना कभी जलील नहीं हुआ, उसने देखा है तेरे बंदों को गर्मी में रोते हुए, गर्मी में इबादत करते हुए, थोड़ा तड़पती हुई रेतों पर सजदे करते हुए, आज तेरी रहमत बड़ी वसी है, आज तू हर एक को माफ करेगा मेरे मौला, हमको माफ कर दे, हमारी जिंदगी के बदलने का जरिया मैदान अरफात बना दे, मीना की वादी बना दे, मुज़दलिफा की रातें बढ़ा दे, शैतान से हमें बचा दे, नफ्स के मसाबिस से हमारी हिफाजत फरमा दे। मेरे मौला हुज्जाज के सफर को तो आसान फरमा दे, आगे की मंजिल तो आसान फरमा दे, अगर नागवारियां आवे तो हमें बर्दाश्त करने वाला बना दे, लेकिन मौला हम कमजोर है, आजमाइशों से हमारी हिफाजत फरमा दे, मौला हमें बेसबरा मत बना, हमें नाशुकरा मत बना, हम कमजोर है, छोटी छोटी बातों पर झगड़ जाते हैं, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है, हम नहीं देखते मैदान अरफात है, हम नहीं देखते मीना की वादी है, हमें नहीं देखते मुज़दलिफा की रात है, हम मौला करीम चार पांच दीर है हज के, इनको सबर के साथ शुक्र के साथ पूरा करने वाला बना दे, हमारे हज को हज कबूल फरमा दे। अल्लाह जिनके दिल में जो जो भी जायज तमन्ना हो इन तमाम की जायज तमन्नाओं को पूरी फरमा दे। अल्लाह जिन लोगों ने हमें दुआ के लिए कहा है, जिनका हम पर हक है, बड़े मजमे ने बड़े मजमे से कहा होगा जब घर से निकलते होंगे, कितने लोगों ने दुआओं की बात की होगी, जब फोन से बात की होगी, हर एक ने दुआ की दरखास्त की होगी, मौला हर एक को हाजी से मोहब्बत है, हर एक को पता है तेरे मुबारक घर में मजमा पहुंचा है, अल्लाह उन तमाम की जायज मकासिद हसना में कामयाबी अता फरमा। मौला दुआ करने वालों को, दुआ कहने वाले को तेरे घर की ज़ियारत आ फरमा दे, हम तमाम को बार बार तेरे घर की हाजिरी आ फरमा दे, तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे के पास जाना है, तेरे नबी के पास हाजिर होना है, अभी तो 100 मरतबा भी दुरूद नहीं पड़ा, कितना बड़ा मजमा, 50-50 हजार मजमे से दुरूद शरीफ से ज्यादा अभी मदीना मुनव्वरा जाने के पहले तोहफा लेके तैयार बैठा है, नबी के रोजे पर जाके सलाम पढ़ना है। मेरे मौला बड़ी खुशकिस्मत लम्हे है, ये बड़ी खुशकिस्मत घड़िया है, हम बड़े खुश नसीब है, हजारों लाखों गुनाहों के बावजूद तूने पाक सरजमीन पर बुलाया है, हमें मक्कतुल मुकर्रमा में सबर दे दे, मदीना के आदाब दे दे, मदीना के आदाब दे दे, इब्राहिम अलैहि सलाम वाली कुर्बानी दे दे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला शौक दे दे, मेरे नबी वाली मोहब्बत हमें दे दे। हे परवरदिगार आलम, हम जब तक यहाँ है एक घड़ी की कदर करने वाला बना दे, यहाँ के हर रुकन को मौलाए करीम सुन्नत के मुताबिक अदा करने वाला बना दे, ये मौलाए करीम बैतुल्लाह की अजमत हमारे दिल में पैदा फरमा दे, हमारा ज्यादा वक्त बैतुल्लाह में गुजरे ऐसी शक्लें पैदा फरमा दे, होटल तो मौला जरूरत है,
खाना तो जरूरत है, यहाँ तो होटल भी ना मिले और चटियल मैदान मिल जावे, एक कोना मिल जावे तो बहुत काफी है। लेकिन मौला हम कमजोर है, जुबान से शिकायतें निकल जाती है, हमें माफ फरमा दे, हमें माफ फरमा दे, हमें माफ फरमा दे, इस पूरे मजमे को कबूल फरमा दे, हमारे वालिदैन की मगफिरत फरमा दे, हमारे भाई बहनों की मगफिरत फरमा दे, हमारे रिश्तेदारों की मगफिरत फरमा दे, हमारे दोस्तों की मगफिरत फरमा दे, हमारे असातिज़ा की मगफिरत फरमा दे, हमारे शागिर्दों की मगफिरत फरमा दे, इस पूरे मजमे की मगफिरत फरमा दे, इस पूरे मजमे को माफ फरमा दे, इस पूरे मजमे को कबूल फरमा दे। तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने, तेरे नेक बंदे अंबिया अलैहिस्सलाम ने, सहाबा ने, बुजुर्गान दीन ने जितनी खैर की बरकतों की और मैदान अरफात में मीना की वादियों में जो जो भी दुआएं की हैं, उनकी दुआओं में हमारा हिस्सा अता फरमा दे। मेरा जिन शुरूर से, जिन फितरों से, जिन बीमारियों से मौला करीम पनाह मांगी है, हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा दे, हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल फरमा दे। اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين।